क्या आपके घुटने से कट-कट की आवाज आती है? डोंट इग्नोर इट। ये वीक मसल्स, टाइट जॉइंट या नी इम्बैलेंस की वजह से हो सकता है। To strengthen your knees, try these simple exercises. Knee squats, ये quadriceps, gluteus और hams को strengthen करती है, जिससे नी strong बनता है। Quad sets, ये quadriceps मसल को एक्टिवेट करती है और नी जॉइंट स्टेबिलिटी इंप्रूव करने में हेल्प करती है। स्टेप अप एक्सरसाइज, बैलेंस और कंट्रोल इंप्रूव करती है। SLR, ये क्वाड्रिसेप्स मसल को स्ट्रॉन्ग बनाती है, जो नी कैप को बेटर सपोर्ट देकर नी स्टेबिलिटी को इंप्रूव करता है। हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच, ये फ्लेक्सिबिलिटी को इंप्रूव करती है और स्टिफनेस को कम करती है, जिससे मूवमेंट स्मूथ बनता है।